जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती है हम लोग अनाज का एक दाना नहीं खाएंगे। तो आप जो ये भूख हड़ताल कर रहे हैं, आपकी समस्या क्या है? देखिए, सड़क, नदी, बिजली, पानी, ये सब सुविधा हमें जब तक नहीं मिलेगी हम लोग भूख हड़ताल जारी रखेंगे। अरे नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, हमारी मांगे। अरे 4 चवन्नी चौड़े पे। भैया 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 हाँ, बोल रहे हैं, ये एड्रेस कहाँ पर होगा? ये वाला एड्रेस आगे से लेफ्ट ले लीजिएगा, पहला घर। थैंक यू भैया। अरे नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, हमारी मांगे। Goodbye.